Hello my dear students, this is Swati Chawla. I welcome all of you on my YouTube channel and the series of class 11th and 12th Computer Science with Python. So in this video, we will discuss the solution of the sample paper which has been recently issued by the CBSE. I hope you have downloaded that sample paper और आपने अभी तक काफी questions की practice भी कर ली होगी और अगर नहीं भी की है या कोई भी doubt है, I am sure if you will watch this video till end, आपके काफी सारे कॉन्सेप्ट्स एकदम क्रिस्टल क्लियर होने वाले हैं। सो बिना देरी किए करते हैं वीडियो की शुरुआत। बट बिफोर स्टार्टिंग दिस वीडियो, इफ यू आर न्यू टू माय चैनल एंड नॉट सब्सक्राइब्ड इट येट, प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन टू गेट द अपडेट्स ऑफ माय अपकमिंग वीडियोस। नाउ विदाउट एनी डिले, लेट्स स्टार्ट अवर टुडेस वीडियो। As you can see, I have opened the CBSE sample paper. So, अगर सबसे पहले हम इसके instructions पढ़ें, तो we are having maximum marks to weightage है, that is 35. And the question paper is divided into three sections, A, B and then C. In section A, total 25 questions are given and you have to attempt any 20 questions. In section B, total questions are 24 and you have to attempt any 20. And section C consists of 6 case study based questions and you have to attempt any 5. So, agar main ko calculate karun, that is 20 plus 20 plus 5, that is 45. So, that means, agar all questions carry equal marks hain, to aapka ek question ek mark ka nahi hai. So, iske liye maine already ek video upload kiya hai before this, ki aapka jo one question hai, that is of 0.77 mark, right? So, agar aap means like in section A, you have to attempt any 20 questions. If you attempted either 25, 21, 22, so first 20 questions will be considered. So, try to choose the questions very wisely, jo aapne attempt karne ho, jis mein aapko bilkul bhi doubt na ho, wo solve karna, right? Ab hum apne questions start karte hain. Let's start with our first question. Find the invalid identifier from the following. अब मुझे क्या बताने हैं? Identifiers invalid. Again, this type is also very important. First one is none. Second address. Third name. And then fourth pass. अब as you know, I am having some rules to declare which identifiers are valid or invalid. So out of those, the first rule is that my identifier can either start with an alphabet or it can start with an underscore. It can contain digit, but it cannot start with a digit. Special characters, except underscore, not allowed. Blank spaces, not allowed. It cannot start with a digit. And keywords are also invalid, right? So, agar main yahan par baat karu, first that is none. So, none jo mere paas keyword hai, there we are having N capital. But yahan par mujhe jo N given hai, that is small. So, that means this is not a keyword. And this is my valid identifier. Next is address. Isme bhi kahin koi dikkat nahi hai. This is also valid. This name is also valid. So pass jo hai mere paas, this is a keyword. And keywords are cannot be declared as an identifier. So the correct answer for question is option D, that is pass. Now let's move on to the next question. Consider a declaration L. इसमें आपको एलिमेंट्स गिवन है, विच ऑफ द फॉलोइंग रिप्रेजेंट्स द डेटा टाइप ऑफ एल। अब आपको क्या बतानी है? डेटा टाइप मींस कि आज जो आपका एल है उसमें किस टाइप की वैल्यू स्टोर हो रही है। ब्रैकेट से ही आपको क्लियर हो रहा है, दैट इज टपल। सो द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन बी, दैट इज टपल। इन लिस्ट वी आर हैविंग दीज ब्रैकेट्स एंड इन डिक्शनरी अंदर की वैल्यू पेयर से सेपरेट होंगे लाइक दिस। और लेट सपोज इन केस अगर आपको इस तरीके से भी गिवन होता, यहाँ पर ऐसे हमने कोई वैल्यूज लिख दी एंड देन 40.42, ब्रैकेट्स नहीं भी गिवन है, तो बाय डिफॉल्ट अगर मेरे पास एक वेरिएबल में वी आर हैविंग मल्टीपल वैल्यूज, तो देन इट विल बी कंसीडर्ड एज अ टपल। लेट मी शो यू दिस प्रैक्टिकली। नाउ लेट्स से फॉर एग्जांपल हियर आई एम चेकिंग सम वैल्यूज, ब्रैकेट्स नहीं लगाई एंड नाउ आई एम चेकिंग द डेटा टाइप ऑफ दिस वेरिएबल ए। So as you can see, मेरे पास जो आंसर है that is tuple. So अब यहाँ पर तो आपको brackets given हैं, right? Now next question is if you want to check your answers, I have opened the marking scheme also
फर्स्ट का आंसर दैट इज पास एंड सेकेंड इज टपल. नाउ लेट्स मूव ऑन टू द थर्ड क्वेश्चन. गिवन अ टपल, दिस ये आपको टपल गिवन है. अब यहां पर मेरे को क्या गिवन है, व्हाट इज द आउटपुट ऑफ प्रिंट टपल 1 3:7:2. अब सबसे पहले मुझे क्या करनी है, इंडेक्सिंग देनी है. दैट मीन्स 0 1 2 3 4 5 6 7 एंड देन 8. अब स्लाइसिंग ऑपरेशन जो मुझे गिवन है दैट इज आई हैव टू स्टार्ट फ्रॉम दिस इंडेक्स 3. दैट मीन्स 40 से मुझे स्टार्ट करना है एंड स्टॉप वैल्यू 7. स्टॉप वैल्यू विल नॉट गेट इंक्लूडेड, तो कहां तक चलेगा ये, 70 तक. एंड स्टेप वैल्यू इज 2, तो दैट मीन्स गैप मुझे कितने का देना है, 2 का. तो सबसे पहले मैं क्या लिखूंगी, 40. दिस इज एट इंडेक्स 3, स्टेप वैल्यू इज 2, तो 3 + 2 = 5. फिफ्थ इंडेक्स पर जो मेरे पास वैल्यू है दैट इज 60. नाउ सी दिस ब्रैकेट्स वेरी केयरफुली. इफ यू आर अप्लाइंग स्लाइसिंग ऑपरेशन ऑन टपल तो आपका आंसर टपल की फॉर्म में होगा. If you are applying slicing operation on list, तो your answer will be in the form of list. And if you are applying slicing operation on string, your answer will be in the form of string. So अब मुझे जो answer दिख रहा है 40 and 60, which is in the form of tuple also, for that the correct option is D. If you want to check, you can check it out here also. जो आपको correct option given है that is part D. Now let's move on to the next question. Which of the following option is not correct? Right? First is, if we try to read a text file that does not exist, an error occurs. This is correct. If I want to read the data from a file or a file exists nahi kar rahi hai, so I will get the it will generate the exception and the name of the exception is file not found error. Next is, if we try to read a text file that does not exist, the file gets created. This is incorrect. If we try to write on a text file that does not exist, no error occurs. Well, yes. If we try to write on a text file that does not exist, the file gets created. This is true in case of append also. If you are appending the data in a file and the file does not exist, so it will create that file. So, the incorrect statement is that is option B. Question 4, option B is correct. Now next is question 5. Which of the following options can be used to read the first line of a text file myfile.txt? अब यहाँ पर मुझे हर एक में myfile.txt ही given है. और कौन से मोड में मुझे ओपन करनी है फाइल, रीड मोड में. Can be used to read the first line. अब मुझे सिर्फ first line को read out करना है. Read function will read all the characters. Read n उतने particular bytes को it will read. Read line is the correct option. Read lines will read all the lines, right? So the correct answer is option C, that is this one. My file equals to open myfile.txt and myfile.readline. With the help of readline function, I can read only one line. And when it reaches to end of the file, तो मेरे पास एक empty string वो return करके देगा. Now next question is, assume that the position of the file pointer is at the beginning of the third line in a text file. Which of the following option can be used to read all the remaining lines? Suppose we are having, this is the first line, second line, third line, fourth, five lines are there. And my file pointer is at the beginning of the third line. Which of the following option can be used to read all the remaining lines? Baki sari ki sari lines ko mujhe kya karna hai? Read out karna hai. रीड फंक्शन पर्टिकुलर कैरेक्टर्स को रीड करने के लिए करेंगे. बाकी सारे लाइंस को रीड करने के लिए जो अप्रोप्रिएट मेथड है दैट इज रीड लाइंस फंक्शन, राइट. सो अगर मैं इसका ऑप्शन चेक करूं, क्वेश्चन सी दैट इज ऑप्शन डी, रीड लाइंस, राइट. अगर आप वैसे रीड फंक्शन की भी मैं बात करूं तो ये क्या करेगा, जहां पर पॉइंटर हो तो उसके आगे के सारे कैरेक्टर्स रीड कर देगा. आंसर मेरा सेम आएगा, बट जब मुझे यहाँ पर मेंशन कर दिया वी हैव टू रीड ऑल द रिमेनिंग लाइंस, सो द मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर इज वी हैव टू यूज द रीड लाइंस फंक्शन. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज, अ टेक्स्ट फाइल student.txt इज स्टोर्ड इन अ स्टोरेज डिवाइस. आइडेंटिफाई द करेक्ट ऑप्शन आउट ऑफ द फॉलोइंग टू ओपन द फाइल इन रीड मोड.
अब मेरे पास टेक्स्ट फाइल है तो दैट मीन्स आर मोड होगा, आर भी नहीं होगा। रीड करना है डेटा, डब्ल्यू मोड भी नहीं होगा। अब अगर मैं ऑप्शन थर्ड की बात करूं, दिस इज लुकिंग करेक्ट, दिस इज द नेम ऑफ द फाइल हैंडल, ओपन फंक्शन, फाइल का नेम एंड देन रीड मोड। एंड इफ यू सी दिस फोर्थ ऑप्शन, यहाँ पर मुझे सिर्फ मोड नहीं गिवन, और जो हमारा बाय डिफॉल्ट मोड होता है तो वो आपका कौन सा होता है, रीड मोड। तो इसमें भी आपकी फाइल रीड मोड में ही ओपन होगी। सो दैट मीन्स करेक्ट जो ऑप्शन है दैट आर ऑप्शन थर्ड एंड फोर्थ। सो करेक्ट आंसर इज ऑप्शन सी। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, द रिटर्न टाइप ऑफ द इनपुट फंक्शन इज, जो मेरा इनपुट फंक्शन होगा इट विल रिटर्न द वैल्यू इन द फॉर्म ऑफ अ स्ट्रिंग। क्वेश्चन एट, ऑप्शन ए दैट इज स्ट्रिंग। नाउ नेक्स्ट इज, विच ऑफ द फॉलोइंग ऑपरेटर कैन नॉट बी यूज विद स्ट्रिंग डेटा टाइप। प्लस को आई कैन यूज विद स्ट्रिंग, आई कैन कंकेटिनेट टू स्ट्रिंग्स विद द हेल्प ऑफ प्लस ऑपरेटर, मेंबरशिप ऑपरेटर कैन ऑल्सो बी यूज विद द हेल्प ऑफ इन स्ट्रिंग्स, मल्टीप्लाई भी हम स्ट्रिंग और एक इंटीजर के साथ यूज कर सकते हैं, डिविजन ऑपरेटर कैन नॉट बी यूज विद स्ट्रिंग। सो द करेक्ट आंसर फॉर क्वेश्चन 9 इज ऑप्शन डी। नाउ नेक्स्ट इज, कंसीडर अ टपल, दिस इज द नेम ऑफ द टपल TUP1, ये मुझे टपल गिवन है, इसमें ये एंड नहीं आएगा, अदरवाइज तो ये आपका एरर डिस्प्ले करेगा, राइट। आइडेंटिफाई द स्टेटमेंट दैट विल रिजल्ट इन एन एरर। ठीक है, वैसे तो ये अगर हम टप्पल जो इस क्वेश्चन में गिवन है यही क्रिएट करेंगे तो मुझे ऑब्वियसली यहीं पर ही एरर मिलेगा। लेट मी शो यू दिस, द नेम ऑफ माय टप्पल इज TUP1 इक्वल्स टू 15, 25 and 30, ये मुझे गिवन है, राइट। 25 के बाद कोमा है, लेट मी राइट दिस, राइट। अब मुझे यहाँ पर क्या मिल गया, एरर। ठीक है, फर्स्ट लाइन में नहीं मिला, इसको भी अभी हम डिस्कस करते हैं। जो आपको क्वेश्चन में गिवन है दैट इज 25, 30, वैसे तो अगर मैं ये टप्पल यहीं पर क्रिएट कर रही हूँ तो मुझे यहाँ पर ही एरर जनरेट होकर के मिल रहा है। आइडेंटिफाई द स्टेटमेंट दैट विल रिजल्ट इन एन एरर। सो अब मुझे यहाँ पर ऐसा कोई ऑप्शन नहीं दिख रहा है कि जहां पर मैं बताऊं कि मेरे टप्पल में ही एरर है। सो वी कैन अज्यूम कि दैट ये एंड आपका बाय मिस्टेक लिखा हुआ है और यहाँ पर ये मेरी टप्पल क्रिएट हो चुकी है। फर्स्ट ऑप्शन इट्स प्रिंट TUP1 2, तो यहाँ पर तो कोई एरर नहीं आएगा, इट विल प्रिंट द एलिमेंट ऑफ टप्पल विच इज एट इंडेक्स 2। राइट, सो सेकेंड इंडेक्स पर जो मेरे पास एलिमेंट है दैट इज 25। और अगर मैं ऑप्शन बी की बात करूं, TUP1 of 2 इक्वल्स टू 20, दिस स्टेटमेंट इज ट्राइंग टू मॉडिफाई द वैल्यू ऑफ टप्पल विच इज एट इंडेक्स 2 टू 20, कि सेकेंड इंडेक्स पर वैल्यू को क्या कर दो 20, बट टप्पल्स आर इम्यूटेबल, वी कैन नॉट चेंज द एलिमेंट्स इन प्लेस। सो जो इनकरेक्ट ऑप्शन है जहां पर मुझे एरर मिलेगा दैट इज ऑप्शन बी। मिनिमम ऑफ टप्पल 1, ये मुझे मिनिमम वैल्यू रिटर्न करके दे देगा, दैट मीन्स 10। लेंथ ऑफ टप्पल मुझे टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स रिटर्न करके देगा, राइट। अब हम आ जाते हैं, लेट सपोज हमने ये टप्पल डिक्लेयर किया जहां पर मेरे पास कोमा नहीं था। सो इफ आई विल प्रिंट लाइक दिस TUP1 25 and 30, तो इसको अगर मैं सॉल्व करूंगी तो मेरा आंसर क्या आएगा 30। इसको आपने कैसे सॉल्व करना, अकॉर्डिंग टू योर लॉजिकल एंड ऑपरेटर, राइट। इसके लिए ऑलरेडी अगर आप मीन्स ये कंसेप्ट क्लियर नहीं है, यू कैन चेक आउट द वीडियो ऑफ ऑपरेटर्स इन पाइथन। नाउ लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन 11। इसका आंसर अगर आपने चेक करना, क्वेश्चन 10 बी पार्ट दिस वन। नाउ नेक्स्ट इज, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज इनकरेक्ट इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ बाइनरी फाइल। फर्स्ट वन इज, इंफॉर्मेशन इज स्टोर्ड इन द सेम फॉर्मेट इन विच द इंफॉर्मेशन इज हेल्ड इन मेमोरी, दिस इज ट्रू, बिकॉज मेमोरी में भी आपकी जो इन्फॉर्मेशन है दैट वाज स्टोर इन द फॉर्म ऑफ 0 and 1, और बाइनरी फाइल्स में भी मेरी इन्फॉर्मेशन बाइनरी फॉर्मेट में ही सेव होगी। नो कैरेक्टर ट्रांसलेशन टेक्स प्लेस, दिस इज ऑल्सो करेक्ट। कैरेक्टर ट्रांसलेशन मीन्स कि मेरे को कहीं पर ट्रांसलेशन की रिक्वायरमेंट नहीं है, बिकॉज बाइनरी फाइल है वहां पर डेटा बाइनरी फॉर्म में होगा और मैं कन्वर्ट भी बाइनरी फॉर्म में ही करती हूँ, तो यहाँ पर मेरे पास ट्रांसलेशन की रिक्वायरमेंट नहीं। एवरी लाइन एंड्स विद अ न्यू लाइन कैरेक्टर, दिस इज इनकरेक्ट, बिकॉज जो आपका EUL कैरेक्टर है इन टेक्स्ट फाइल होता है या फिर आप CSV फाइल्स में कह सकते होता है, बट इन बाइनरी फाइल्स वी डोंट हैव एनी
न्यू लाइन कैरेक्टर या एवरी लाइन एंड्स विद न्यू लाइन कैरेक्टर, दिस इज इनकरेक्ट. पिकल मॉड्यूल इज यूज फॉर रीडिंग एंड राइटिंग, दिस स्टेटमेंट इज ऑल्सो करेक्ट. बाइनरी फाइल में अगर मुझे अपना डेटा रीड करना हो, राइट करना हो, फॉर दैट वी हैव टू यूज द पिकल मॉड्यूल. सो द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन 11, दैट इज सी पार्ट. नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 12. वॉट इज द सिग्निफिकेंस ऑफ अ टेल फंक्शन? टेल फंक्शन, वी आर हैविंग टू फंक्शन, सीक फंक्शन एंड देन टेल फंक्शन. Seek function is used to move the file pointer from a particular location and tell function मुझे बताएगा कि actual में मेरा pointer उसकी जो current location है वो क्या है. Now let's read out the option. Tell function tells the path of a file. This is incorrect. Tell function tells the current position of the file pointer within a file. Right. Tells the end position. No. It checks the existence of a file at desired location. No. So the correct answer is option B. That is, it tells the current position of the file pointer within a file. Now next question 13. Which of the following statement is true? Pickling creates an object from a sequence of bytes. No, this is being done by the unpickling. This process is known as unpickling. Second, pickling is used for object serialization. True. Pickling is used for object deserialization. No. Unpickling is used for object deserialization. Pickling is used to manage all types of files in Python? No. Pickling is used to manage only binary files. So, aapko kaun si statement batani hai? This is, which one is true? So, the correct answer is option B. Now, next is syntax of seek function in Python is my file, this is the file handle, dot seek function, offset and then reference point. Here, offset means How many bytes you want to move? कि आपने अपना pointer कितने bytes move करना है. Reference point means कहाँ से move करना है. Here we are having three values. 0 from beginning, 1 from current location and 2 from the end. अब question देखते हैं क्या लिखा है. Where my file is the file object? What is the default value of reference point? Default value अगर मुझे नहीं given हो, तो that means 0. From beginning it will move. So the correct answer for question 14 is option A, that is 0. Now next is functions ki questions hain. Which of the following components are a part of function header? Function header means function definition. Jab bhi hum function definition likhte hain, let's suppose I have to make a program using function to add two numbers. Bilkul simple program. So what I will write? I will write the function, this def keyword and then name of the function. और यहाँ पर मैं आर्ग्यूमेंट्स लिख दूंगी, इस तरीके से सॉल्व करेंगे. सो विच ऑफ द फॉलोइंग कंपोनेंट्स आर अ पार्ट ऑफ फंक्शन हेडर? दिस इज माय फंक्शन हेडर. फंक्शन नेम, क्या सिर्फ फंक्शन नेम है? नो. रिटर्न स्टेटमेंट? नो. पैरामीटर लिस्ट, फंक्शन नेम भी है दिस वन, पैरामीटर लिस्ट भी है दिस वन. एंड लास्ट ऑप्शन इज बोथ ए एंड सी. सो द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन डी, दैट इज बोथ ए एंड सी. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज Which of the following function header is correct? अब यहाँ पर default arguments given है. Default argument के केस में आपकी जो condition है, that is, जो जिस भी argument को आप default value provide करोगे, that will be at the rightmost side. For example, अगर मैं इसकी बात करूँ, here this t equals to 2 is at rightmost side, ये तो correct है. But p equals to 100, ये यहाँ आना चाहिए, फिर r यहाँ आना चाहिए. अगर मेरे पास एक फंक्शन में तीन आर्ग्यूमेंट्स हैं एंड आउट ऑफ दिस थ्री आर्ग्यूमेंट्स टू आर हैविंग देयर डिफॉल्ट वैल्यूज, सो आपके जो दो आर्ग्यूमेंट्स होंगे दैट विल बी एट द, या फिर दैट मस्ट बी एट द राइट मोस्ट साइड. सो आपको इसमें जो आपका फंक्शन हेडर है, दिस इज इनकरेक्ट, ये भी इनकरेक्ट है. यहाँ पर विदाउट डिफॉल्ट वैल्यू, दिस इज ऑल्सो इनकरेक्ट, दिस वन इज करेक्ट. राइट, दो आर्ग्यूमेंट्स में डिफॉल्ट वैल्यू है और दोनों ही आपके राइट मोस्ट साइड पर है. So the correct answer for question 16 is option D. Now next is which of the following is the correct way to call a function? Agar mujhe function ko call karna ho, to I just have to write the name of the function. Def, no. Return, no. This call keyword bhi aap, call word bhi nahi aata hai. So the correct answer for question 17 is option A. Now next is which of the following character acts as default delimiter in a CSV file? CSV file, the full form is comma separated values.
और जो बाय डिफॉल्ट डिलिमिटर होगा मेरे पास दैट इज ऑप्शन सी कोमा. नाउ नेक्स्ट इज सिंटेक्स फॉर ओपनिंग स्टूडेंट डॉट सी एस वी फाइल इन राइट मोड. ये हमने राइट मोड में ओपन कर दिया इज दिस. अब यहाँ पर ये न्यू लाइन आर्ग्यूमेंट का मेन मीनिंग पूछ रहे हैं. तो अ न्यू लाइन गेट्स एडेड टू अ फाइल, नो. एम्प्टी स्ट्रिंग गेट्स अपेंडेड टू द फर्स्ट लाइन, नो. एम्प्टी स्ट्रिंग गेट्स अपेंडेड टू ऑल लाइंस. ईओएल ट्रांसलेशन इज सुप्रेस्ड. जो आपका एंड ऑफ लाइन ट्रांसलेशन है मीन्स अगर आप ये न्यू लाइन आर्ग्यूमेंट अपने सी एस वी फाइल क्रिएट करते टाइम नहीं लिखोगे तो हर एक उसके बाद मेरी क्या आएगी, एक एम्प्टी लिस्ट आएगी. सो टू ओवर राइट दिस, दिस इज बेसिकली ऑपरेटिंग सिस्टम डिपेंडेंट. ये आपका डिपेंड करता है ऑपरेटिंग सिस्टम टू ऑपरेटिंग सिस्टम, राइट. सो द मेन पर्पस और मेन इंपॉर्टेंस ऑफ न्यू लाइन आर्ग्यूमेंट है दैट इज ईओएल ट्रांसलेशन इज सुप्रेस्ड. आपका जो एंड ऑफ लाइन ट्रांसलेशन है वो वहां पर नहीं होती है. सो द करेक्ट आंसर फॉर क्वेश्चन 19 इज ऑप्शन डी. क्वेश्चन 20 वेरी इजी. व्हाट इज द करेक्ट एक्सपेंशन ऑफ सीएसवी फाइल्स कोमा सेपरेटेड वैल्यूज, ऑप्शन बी. नाउ लेट्स मूव ऑन टू क्वेश्चन 21. विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ फंक्शन और मेथड ऑफ सीएसवी मॉड्यूल इन पाइथन. रीड फंक्शन मेरे पास सीएसवी मॉड्यूल में नहीं है. रीडर फंक्शन, राइटर फंक्शन, राइट रो एंड राइट रोज ऑल्सो, राइट. अगर इन केस आपके क्वेश्चन में राइट रोज भी होता तो वो भी आपका करेक्ट होता. तो मेरे पास जो फंक्शन नहीं है सीएसवी मॉड्यूल में दैट इज रीड फंक्शन, ऑप्शन ए. नाउ नेक्स्ट इज विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज द डिफॉल्ट एक्सटेंशन ऑफ अ पाइथन फाइल डॉट पी वाई. विच ऑफ द फॉलोइंग सिंबल इज यूज इन पाइथन फॉर सिंगल लाइन कमेंट. इन पाइथन वी कैन गिव कमेंट्स फ्रॉम टू टाइप्स, आइदर सिंगल लाइन और मल्टी लाइन. सिंगल लाइन कमेंट के लिए हम हैश सिंबल को यूज करेंगे एंड फॉर मल्टी लाइन कमेंट्स वी जनरली यूज ट्रिपल कोट्स. सो सिंगल लाइन कमेंट्स के लिए ऑप्शन डी दैट इज हैश सिंबल. नाउ नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर 24. विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट ओपन्स अ बाइनरी फाइल. अ बाइनरी फाइल का नेम मुझे गिवन है रिकॉर्ड डॉट बिन इन राइट मोड एंड राइट्स द डेटा फ्रॉम द लिस्ट LST1 ऑन द बाइनरी फाइल. अब फर्स्ट जो विद ओपन से ओपन कर रखा है विद ओपन रिकॉर्ड डॉट बिन WBS माय फाइल. अब आपको अपनी फाइल किस मोड में ओपन करनी है, WB. तो पहले तो ये देखो WB दिस, सिर्फ फर्स्ट स्टेटमेंट की भी मैं बात कर रही हूँ, दिस इज करेक्ट. WB दिस इज ऑल्सो करेक्ट. WB plus means write and read mode. But आपको सिर्फ किसमें करना है, डेटा राइट करना है. And this is append, this is also incorrect. अब हम आ जाते हैं ऑप्शन, that means C और D तो मेरे eliminate हो गए. Now अब बात आ जाती है ऑप्शन A और B की, picker dot dump. अब ये arguments चेक करो ध्यान से. जो हमारा dump function है फर्स्ट आर्ग्यूमेंट तो कौन सा लेगा जो मुझे लिस्ट राइट करानी है, सेकंड आर्ग्यूमेंट में फाइल हैंडल होगा. सो दैट मींस ऑप्शन ए इज करेक्ट फॉर क्वेश्चन नंबर 24. नाउ नेक्स्ट इज विच ऑफ दीज अबाउट अ डिक्शनरी इज फॉल्स. द वैल्यूज ऑफ अ डिक्शनरी कैन बी एक्सेस्ड बाय यूजिंग कीज, दिस इज ट्रू. द कीज ऑफ अ डिक्शनरी कैन बी एक्सेस्ड यूजिंग वैल्यूज, नो. डिक्शनरीज आर नॉट ऑर्डर्ड, यस. ऑर्डर मीन्स हम डिक्शनरी में इंडेक्सिंग प्रोवाइड नहीं करते हैं. नेक्स्ट इज डिक्शनरीज आर म्यूटेबल, दिस इज ऑल्सो करेक्ट. सो जो फॉल्स स्टेटमेंट है दैट इज ऑप्शन बी. नाउ अब हमारे पास सेक्शन बी पर हम पहुंच चुके हैं. दिस सेक्शन कंसिस्ट ऑफ 24 क्वेश्चंस. यू हैव टू अटेम्प्ट एनी 20 क्वेश्चंस, राइट. नाउ दिस इज व्हाट इज द आउटपुट ऑफ द फॉलोइंग कोड. अब दिस टी इक्वल्स टू 100, व्हाट इज द डेटा टाइप ऑफ दिस टी. अगर आपने टप्पल बोला तो आई एम सॉरी यू आर इनकरेक्ट. द डेटा टाइप ऑफ दिस इज इंटीजर. रीजन बीइंग दैट इफ यू वांट टू डिक्लेयर अ टप्पल व्हिच इज हैविंग ओनली वन एलिमेंट तो आई हैव टू यूज कोमा हियर आल्सो. नाउ दिस टी दिस इज हैविंग इंटीजर वैल्यू और 100 इंटू 2. अब मुझे सिंपल क्या करना है, 100 इंटू 2. तो मेरे पास जो आंसर आएगा दैट इज 200. For question 26, the correct answer is option C, that is 200. Now next question, suppose the content of my file.txt is this, twinkle twinkle little star, how I wonder what you are.
अप अबव द वर्ल्ड सो हाई लाइक अ डायमंड इन द स्काई, ये आपको टेक्स्ट फाइल में डेटा गिवन है. व्हाट विल बी द आउटपुट ऑफ द फॉलोइंग कोड, अब माई फाइल इक्वल्स टू ओपन माई फाइल डॉट टी एक्स टी, मोड नहीं गिवन तो दैट मीन्स बाय डिफॉल्ट रीड मोड में फाइल को ओपन किया है. अब ध्यान से देखो माई फाइल डॉट रीड लाइन्स, वट माई रीड लाइन्स फंक्शन विल डू, ये मुझे सारे के सारे लाइन्स रीड करके देगा. एक लाइन मेरे लिस्ट का एक एलिमेंट होगा, राइट. अगर हम इसको मैं आपको वैसे बताऊं तो मेरे पास जो आंसर आएगा ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार बैक स्लैश एन, ये फर्स्ट लाइन हो जाएगी हमारी और लिस्ट का फर्स्ट एलिमेंट होगा. नेक्स्ट कोमा करके हाउ आई वंडर अप व्हाट यू आर, ये मेरी सेकेंड लाइन आ जाएगी. देन अप अबव द वर्सो हाई, ये थर्ड लाइन होगी. और हर एक लाइन के बाद बैक स्लैश एन भी आएगा, रीजन बीइंग दैट फर्स्ट लाइन लिखने के बाद मैंने एंटर की प्रेस करी है, दैट्स व्हाई. लास्ट लाइन के बाद मेरा बैक स्लैश एन नहीं आएगा. लास्ट लाइन होगी लाइक अ डायमंड इन द स्काई. ये लिस्ट के फॉर्म में डेटा आ गया. लेंथ ऑफ डेटा दैट मीन्स लेंथ ऑफ लिस्ट, कितने एलिमेंट्स है मेरे पास लिस्ट में, जितनी लाइन्स है तो दैट मीन्स 4, 1, 2, 3 एंड देन 4. आफ्टर दैट मैंने अपनी फाइल को क्या कर दिया, क्लोज. सो द करेक्ट आंसर फॉर क्वेश्चन 27 इज ऑप्शन बी, दैट इज 4. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, आइडेंटिफाई द आउटपुट ऑफ द फॉलोइंग पाइथन स्टेटमेंट्स. अब ये मुझे नेस्टेड लिस्ट के फॉर्म में गिवन है, राइट. दिस इज एट इंडेक्स 0 एंड दिस इज एट इंडेक्स 1. अगर मैं सिंपल लिखूंगी x ऑफ 0 तो मेरे पास क्या आएगा लिस्ट के फॉर्म में, 10.0, 11.0 एंड देन 12.0. x ऑफ 1 मेरे पास आएगा 13.0, 14.0 एंड देन 15.0, राइट. x इज इटसेल्फ अ लिस्ट, उसके अंदर जो 0 इंडेक्स पर एलिमेंट है दैट इज आल्सो इन द फॉर्म ऑफ लिस्ट, और x1 इंडेक्स पर जो एलिमेंट है दैट इज आल्सो इन द फॉर्म ऑफ लिस्ट. एक लिस्ट के अंदर दूसरी लिस्ट है तो दैट मीन्स वो आपकी नेस्टेड लिस्ट होगी. अगर मैं यहाँ पर लगा दूं अपना लेंथ फंक्शन लेंथ ऑफ x, सो मेरे पास क्या आएगा 2. बट क्वेश्चन क्या है, y इक्वल्स टू x ऑफ 1 ऑफ 2, x ऑफ 1 दैट मीन्स जो x लिस्ट है उसमें फर्स्ट इंडेक्स पर मेरे पास ये लिस्ट है, उसमें सेकेंड इंडेक्स पर, तो आप फर्दर इस लिस्ट के इंडेक्सिंग करोगे, राइट. ये मेरे पास फर्स्ट इंडेक्स पर है तो इसमें इंडेक्सिंग करेंगे 0, 1 और 2. अब कौन से इंडेक्स की वैल्यू पूछे, इंडेक्स 2, दैट मीन्स 15.0. फॉर क्वेश्चन 28 द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन डी, दैट इज 15.0. नाउ लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन 29. आइडेंटिफाई द आउटपुट ऑफ द फॉलोइंग पाइथन स्टेटमेंट. अब इसको बहुत ध्यान से करेंगे. अब यहाँ पर काफी स्टूडेंट्स को क्या डाउट रहता है, स्पेशली लास्ट वैल्यू के लिए कि 8 तक प्रिंट होगा या 9 तक प्रिंट होगा, इसलिए सो दैट्स द ओनली रीजन कि मैं इसको कंप्लीट सॉल्व करूंगी. स्टार्टिंग में बेटा x की वैल्यू है मेरे पास x इक्वल्स टू 2, 2 इज लेस देन 9, कंडीशन ट्रू. तो प्रिंट मुझे करानी x की वैल्यू, आई एम राइटिंग माय आंसर हियर, वैल्यू प्रिंट हो जाएगी 2 एंड आर्ग्यूमेंट. आगे एम्प्टी स्ट्रिंग गिवन है या फिर स्पेस, दैट मीन्स नेक्स्ट वैल्यू मेरी इसी की आगे प्रिंट होगी, नेक्स्ट लाइन में प्रिंट नहीं होगी. सो x इक्वल्स टू x प्लस 1, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ x नाउ, 2, x प्लस 1, 2 प्लस 1, 3. अब मेरे पास जो x की वैल्यू है वो क्या आ गई है, 3. नेक्स्ट टाइम हम दोबारा कंडीशन चेक करेंगे, दैट मीन्स 3 लेस देन 9, कंडीशन ट्रू. प्रिंट x, तो मैं क्या वैल्यू प्रिंट करा दूंगी, 3, 3 प्लस 1, 4. नाउ आई एम हैविंग द वैल्यू ऑफ x एज 4. नेक्स्ट टाइम माई वैल्यू ऑफ x विल बी 4, 4 लेस देन 9, कंडीशन ट्रू. प्रिंट 4 प्रिंट हो जाएगा. x इक्वल्स टू x प्लस 1, दैट मीन्स 5. Now next time x equals to 5, 5 less than 9 condition true, print x, that means 5, x equals to x plus 1, 5 plus 1, 6. Now next time 6 less than 9 condition true, print kya karani hai x ki value, that means 6, x equals to x plus 1, 6 plus 1, 7. Now next time 7 less than 9 condition true, print karani hai value x ki, that means 7, 7 plus 1, 8. Now next is 8 less than 9, condition true. So print x, तो x की वैल्यू मेरे पास क्या है, 8, and then x equals to x plus 1, that means 9. 9 less than 9, condition false. तो that means जो मेरे पास values print हुई है x की, कहां तक हुई है, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So the correct answer for this question is option C,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Now let's move on to our next question. Again, we have to identify the output of the following Python statements. Output finding questions very important according to your exam point of view also. और बहुत ध्यान से इसको सॉल्व करेंगे हम स्टेप बाय स्टेप. लेट मी इरेज दिस. यस, सो हियर b इक्वल्स टू 1 एंड फॉर a इन रेंज 1, 10, 2. दिस इज द स्टार्ट वैल्यू, दिस इज द स्टॉप वैल्यू, दिस इज द स्टेप वैल्यू. सो अगर मैं बात करूं मेरे वेरिएबल a में कौन कौन सी वैल्यूज आएंगी, 1, +2, 3, +2, 5, +2, 7 and then +2, 9. ये वैल्यूज आएंगी. b plus equals to a plus 2. If I want to expand the statement, this is equivalent to b equals to b plus a plus 2. बस अपडेटेड वैल्यू लेनी है हर बार b की और a की वैल्यू को आपने सब्स्टिट्यूट करना है, राइट? अब b equals to b plus a plus 2, that means 1. प्लस पहले हम सॉल्व कर लेते हैं a इक्वल्स टू 1 के लिए एंड देन प्लस 2. 2 + 1 + 1, 4. नेक्स्ट टाइम मेरे पास b की वैल्यू होगी बेटा 4. सो लेट मी राइट इट हियर. b इक्वल्स टू a मींस b, दैट इज 4, प्लस अब हम सॉल्व करेंगे व्हेन वैल्यू ऑफ a इज 3 प्लस 2. तो 4 + 3, 7 + 2, 9. नाउ नेक्स्ट टाइम हम सॉल्व करेंगे व्हेन वैल्यू ऑफ a इज 5. So b equals to b, that means 9, plus a, that is 5, plus 2. So 9 + 5, 14, and then 2, 16. Next time हम solve करेंगे when value of a is 7. So b equals to b की आपने हर बार you have to take the updated value plus value of a is 7 this time and then plus 2. So 7 + 2, 9 and then 16 + 9, that is 25, right? And then next time b equals to b plus, that means 25 plus a. अब हमारी a की value होगी 9 and then plus 2. So 9 plus 2 will be 11 and then 25 plus 11 is 36. So the correct answer जो मुझे मिला, that is 36, option c for question number 30, right? Now next question number 31. Identify the output of the following Python statement. अब यहाँ पर मुझे list given है. This is at index 0, this is at index 1, this is at index 2, 3 and then 4. List 1 dot insert 3. जो मेरा insert function है, it can insert the value at a particular index. So इसमें आपके जो दो argument होंगे, first value specify कि मुझे किस इंडेक्स पर वैल्यू इंसर्ट करनी है. सेकंड आर्गुमेंट में होगा कि कौन सी वैल्यू इंसर्ट करनी है. ये किसी वैल्यू को रिप्लेस नहीं करेगा, इंसर्ट करेगा, बाकी एलिमेंट्स मेरे शिफ्ट हो जाएंगे. सो यहाँ इट्स मेंशन हियर लिस्ट 1 डॉट इंसर्ट 3. तो व्हाट डस दिस मीन, कि मेरा थर्ड इंडेक्स पर जो एलिमेंट इंसर्ट होगा दैट इज 4. थर्ड इंडेक्स मीन्स हियर. तो अब यहाँ पर जो मेरी लिस्ट होगी दैट विल बी 10, 15, 20, 0, 1, 2. थर्ड इंडेक्स पर मेरे पास आ जाएगा 4 और जो मेरे बाकी एलिमेंट्स हैं 25 और 30, दैट विल गेट शिफ्टेड. सो अब मेरी फाइनल लिस्ट ये होगी. नाउ अगेन आई हैव टू डू द इंडेक्सिंग 0, 1, 2, 3, 4 एंड देन 5. नाउ नेक्स्ट इज लिस्ट 1 डॉट इंसर्ट 2, 3. अब सेकेंड इंडेक्स पर मुझे क्या इंसर्ट करना है, 3. सो दैट मीन्स 10, 15, 0 और 1 इंडेक्स पर हो गया. अब सेकेंड इंडेक्स पर मुझे इंसर्ट करना है 3. अब ये सारे एलिमेंट शिफ्ट हो जाएंगे, दैट मीन्स 20, 4, 25 एंड देन 30. अब जो मुझे वैल्यू बतानी है दैट इज लिस्ट 1 ऑफ -5. दिस इज एट इंडेक्स -1, -2, -3, -4 एंड देन -5. -5 इंडेक्स पर मुझे मिल रहा आंसर, दैट इज ऑप्शन बी 3. Now next question number 32. Raghav is trying to write a tuple TUP1. This is the tuple on a binary file test.bin. Consider the following code written by him. उसने ये code लिखा है and you have to identify the missing code. Let's see what he has written. Import pickle, okay.
एक टपल वन लिया है, उसमें एलिमेंट्स हैं माई फाइल, दिस इज द नेम ऑफ फाइल हैंडल, ओपन फंक्शन टेस्ट डॉट बी आई एन, राइट बाइनरी फाइल, दिस इज करेक्ट, पिकल डॉट, अब यहाँ पर उसको क्या करना है, डेटा राइट कराना है. सो टू राइट द डेटा इन द फाइल वी आर हैविंग डंप फंक्शन. सो पिकल डॉट डंप, और फर्स्ट आर्ग्यूमेंट जो मुझे राइट कराना, दैट मीन्स टी यू पी वन, और सेकेंड वी हैव टू राइट द नेम ऑफ द फाइल हैंडल, दैट इज माई फाइल. अब ये ऑप्शन हम चेक करेंगे, पिकल तो ऑलरेडी रिटर्न है, दैट इज डंप, ये राइट नहीं होगा, लोड नहीं होगा, टी यू पी वन कोमा माई फाइल, सो दैट मीन्स करेक्ट आंसर फॉर क्वेश्चन 32 इज ऑप्शन बी. नाउ नेक्स्ट इज अ बाइनरी फाइल एम्प्लॉई डॉट डी ए टी हैज द फॉलोइंग डेटा, ये आपको एम्प्लॉई डॉट डी ए टी बाइनरी फाइल गिवन है. अब यहाँ पर क्या मुझे मेंशन है, व्हेन द अबव मेंशन्ड फंक्शन डिस्प्ले 103, दैट मीन्स 103 में यहाँ पर ई एम पी नंबर पास करूंगी, 103 इज एग्जीक्यूटेड, द आउटपुट डिस्प्ले इज 190,000 आई थिंक, यस, राइट द अप्रोप्रिएट जंप स्टेटमेंट फ्रॉम द फॉलोइंग टू ऑब्टेन द अबव आउटपुट. मीन्स मैं जंप, ब्रेक, कंटिन्यू या रिटर्न क्या यहाँ पर मेंशन करूं कि मेरा आंसर क्या आ जाए, 190,000. नाउ सी दिस वेरी केयरफुली, दिस इज 50,000 101 के लिए चलेगा, और वैल्यूज मेरी क्या हो रही है, एड हो रही है, राइट. अब जो रिटर्न स्टेटमेंट है वो हम फंक्शन के लिए यूज करते हैं. अब अगर मैं यहाँ पर लिख दू 50,000 प्लस 40,000, राइट, इन दोनों का एडिशन मेरे को मिलता है 90,000. अगर ब्रेक स्टेटमेंट यूज होती तो मेरा आंसर क्या आता है, 90,000, तो दैट मीन्स ब्रेक को मुझे यूज नहीं करना. जंप स्टेटमेंट पाइथन में नहीं है, रिटर्न में फंक्शन के साथ यूज करती हूँ. नेक्स्ट है मेरे पास कंटिन्यू, रिटर्न से भी वो वैल्यू बाहर आ जाते हैं, मीन्स फंक्शन से बाहर, राइट. अब कंटिन्यू क्या करता है, उस वैल्यू के लिए स्किप करके नेक्स्ट वैल्यू के लिए चलता है, तो दैट मीन्स मैं 30,000 को ऐड ना करके इन दोनों को और ऐड कर दूं, 60,000 एंड देन 40,000, 60 प्लस 40 100, तो दैट मीन्स ये 1,00,000 हो गया. अब इन दोनों को अगर मैं प्लस कर दूं तो दैट मीन्स 1,90,000, राइट. अब मुझे आंसर भी क्या चाहिए था, 1,90,000, तो दैट मीन्स जो मुझे स्किप करनी है वो वैल्यू कौन सी है, 30,000. तो अब मेरा जो कौन सी स्टेटमेंट मैंने यूज किया, कंटिन्यू स्टेटमेंट. सो द करेक्ट आंसर फॉर क्वेश्चन 33 इज ऑप्शन सी, दैट इज कंटिन्यू. नाउ नेक्स्ट इज व्हाट विल बी द आउटपुट ऑफ द फॉलोइंग पाइथन कोड, सम इक्वल्स टू एड फंक्शन हमने कॉल किया 20,30, तो दैट मीन्स 20 फर्स्ट वैल्यू विल गेट पास्ड इनटू फर्स्ट आर्ग्यूमेंट एंड सेकेंड वैल्यू मेरे पास किस में जाएगी, सेकेंड आर्ग्यूमेंट. सो 20 प्लस 30, दैट मीन्स इस सम वेरिएबल में मेरे पास क्या आ गया, 30. बट दिस सम इज डिफरेंट फ्रॉम दिस सम वेरिएबल, बिकॉज दिस वन इज द लोकल एंड दिस इज द ग्लोबल वेरिएबल. अब ये फंक्शन ने कोई वैल्यू रिटर्न नहीं की, यहाँ पर मेरे पास कोई रिटर्न स्टेटमेंट नहीं है. सो इफ रिटर्न स्टेटमेंट इज नॉट एक्सप्लिसिटली मेंशन, मेरा फंक्शन किस टाइप की वैल्यू रिटर्न करेगा, नन. तो यहाँ पर मेरे पास जो करेक्ट आंसर होगा दैट इज ऑप्शन डी, None. Now let's solve this question number 35. सबसे पहले हम इसकी क्या सॉल्व करेंगे, ब्रैकेट्स, लेट मी राइट इट हियर, 16 माइनस 4 प्लस 2 इज 6 इंटू 5 प्लस 2 डबल स्टार 3 इंटू 4. इसके बाद जो आपके नेक्स्ट प्रेसिडेंस रहती है दैट इज एक्सपोनेंशिएशन ऑपरेटर. सो इसको हम एज इट इज लिखेंगे, 16 माइनस 6 इंटू 5 प्लस 2 raised to the power 3 will be 8 into 4. After that multiplication solve करेंगे, 16 minus 6 into 5 30 plus 8 into 4. अब ये multiplication step by step solve करना है और according to precedence plus 8 into 4 32. अब हम पहले कर देते हैं 16 minus 30 solve करें, 16 minus 30 will be, I'm writing it here, minus 14 plus 32. So, अगर आप माइनस 14 प्लस 32 करोगे जो मेरे पास आंसर आएगा दैट इज 18. सो द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज ऑप्शन सी, दैट इज 18. नाउ लेट्स मूव ऑन टू अवर नेक्स्ट क्वेश्चन 36. व्हाट विल बी द आउटपुट ऑफ द फॉलोइंग कोड, इसको इरेज कर दें, ठीक है, यहीं पर लिख देते आंसर 18. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, डेफ माई फंक्शन वेयर 100 वेयर 2 में 200 वैल्यू है, इसको प्लस करना है. सी दिस स्टेटमेंट, माई फंक्शन, फंक्शन कॉल करेंगे 50, दिस.
सो दैट मीन्स पहले ये वाला फंक्शन कॉल होगा, राइट? माई फंक्शन वेर वन, वेर वन मीन्स फर्स्ट वैल्यू विल गेट पास्ड इनटू फर्स्ट आर्ग्यूमेंट। तो यहाँ पर जो वैल्यू पास होगी वेर वन के लिए 50, वेर टू की वैल्यू पास नहीं किया तो दैट मीन्स डिफॉल्ट वैल्यू इट विल टेक वेर टू के लिए 200। वेर वन इक्वल्स टू वेर वन प्लस 10, वेर वन इक्वल्स टू वेरिएबल वन 50 प्लस 10, तो दैट मीन्स वेरिएबल वन में मेरे पास वैल्यू आ गई 60, और वेर टू की यहां से आ जाएगी वेर टू माइनस 10, 200 माइनस 10 दैट मीन्स 190। रिटर्न में करा रही हूँ वेर वन प्लस वेर टू, दिस इज वेर वन एंड दिस इज वेर टू, तो 190 प्लस 60 दैट विल बी 250। तो मेरे पास इसके लिए वैल्यू रिटर्न होकर क्या आ रही है 250। नेक्स्ट मैं करूंगी दिस फंक्शन कॉल स्टेटमेंट, माई फंक्शन। अब यहाँ पर क्या है बेटा, कोई आर्ग्यूमेंट पास नहीं किया तो दैट मीन्स दोनों के लिए मुझे क्या लेनी है, डिफॉल्ट वैल्यू। सो वेर वन में 100 और वेर टू में 200। सो वेर वन इक्वल्स टू वेर वन प्लस 10, 100 प्लस 10 110, एंड फॉर वेर टू इट इज वेर टू माइनस 10, 200 माइनस 10 190, एंड वी हैव टू रिटर्न वेर वन प्लस वेर टू दैट मीन्स 110 प्लस 190 दैट मीन्स 300। यहां से जो वैल्यू रिटर्न होकर के आएगी दैट इज 300। सो द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज ऑप्शन डी, दैट इज 250 एंड देन 300। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट विल बी द आउटपुट ऑफ द फॉलोइंग कोड वैल्यू। ये आपका ग्लोबल वेरिएबल है, राइट? दिस इज डिफाइंड आउटसाइड द फंक्शन, सो दैट मीन्स दिस इज द ग्लोबल वेरिएबल। आई एम राइटिंग इट हियर, इस वैल्यू वेरिएबल की वैल्यू मेरे पास है 50। नाउ सी दिस प्रिंट फंक्शन वैल्यू कोमा एंड इक्वल्स टू हैश। वैल्यू मीन्स वैल्यू की वैल्यू क्या है मेरे पास 50, लेट मी राइट माई आंसर हियर 50, हैश एज इट इज प्रिंट हो जाएगा, एंड देन डिस्प्ले 20। डिस्प्ले फंक्शन कॉल की और वैल्यू क्या पास की है 20, सो दैट मीन्स एन में मेरे पास वैल्यू आ गई 20। अब यहाँ पर मैंशन है ग्लोबल वैल्यू, तो दैट मीन्स दिस फंक्शन इज एक्सेसिंग दिस ग्लोबल वेरिएबल, और ग्लोबल अगर मैंने यहाँ कीवर्ड लिख दिया तो जो भी फंक्शन इस वैल्यू वेरिएबल में चेंजेस करेगा वो मेरे आउटसाइड द फंक्शन रिफ्लेक्ट होंगे। सो अब यहाँ पर इसने वैल्यू की वैल्यू 50 से क्या कर दी मेरे पास 25, ग्लोबल वेरिएबल में ही चेंज होगा। इफ एन मॉड्यूलस 7, एन की वैल्यू मेरे पास क्या है 20, 20 मॉड्यूलस 7 डबल इक्वल्स टू 0, नो कंडीशन फॉल्स, तो दैट मीन्स else पार्ट विल गेट एग्जीक्यूटेड। else में मुझे करना है value equals to value minus n, value की value है मेरे पास 25, minus n की value है 20, तो that means 5, तो value की value मेरे पास यहाँ पर क्या आ गई है 5, so 50 hash and then 5, so that means the correct answer for this question is option B, that is 50 hash and then 5. Now let's move on to our next question. What will be the output of the following Python code? This is from your random module chapter. Import random, random module import kiya hai. List given hai, iski indexing kar dete hain 0, 1, 2 and then 3. For y in range 4, that means jo mera loop hai wo 4 times chalega for values 0, 1, 2 or 3. Ye list ke values nahi hai. This means ki mera loop kitne bar execute hoga? 4 bar. To har ek mein values mujhe 4 honi chahiye. नेक्स्ट इज एक्स इक्वल्स टू में रेंडम डॉट रेंडम इंट 1, 2 एंड देन 3, जो एक्स में रेंडमली मेरे पास वैल्यूज आएंगे दैट आर रेंडम 1, 2 एंड 3, इंटीजर वैल्यूज आएंगी, बाउंड्री वैल्यूज को इंक्लूड करोगे। सो मेरा जो आंसर होगा उसमें इट कैन कंटेन आइदर मुंबई, चेन्नई एंड देन कोलकाता, दिल्ली विल नॉट गेट इंक्लूडेड इन आवर आंसर। लिस्ट एक्स इज इंडेक्स पर वैल्यूज प्रिंट करानी है, एंड इक्वल्स टू हैश मीन्स जो भी वैल्यू प्रिंट कराओगे उसके नेक्स्ट क्या प्रिंट होगा, कैरेक्टर हैश। So, अगर मैं फर्स्ट ऑप्शन देखू इसमें मेरा दिल्ली आ रहा है जो आंसर में नहीं आना चाहिए, इनकरेक्ट, मुंबई चेन्नई कोलकाता मुंबई, राइट? मुंबई चेन्नई कोलकाता मुंबई ऑप्शंस मेरे आ सकते हैं करेक्ट। नेक्स्ट इज सी पार्ट, मुंबई देन मुंबई दिल्ली नहीं आ सकता, इनकरेक्ट। नेक्स्ट इज मुंबई मुंबई चेन्नई मुंबई, बट यहाँ पर हैश सिंबल नहीं मेंशन, सो दिस मीन्स दिस इज ऑल्सो इनकरेक्ट। करेक्ट आंसर फॉर क्वेश्चन नंबर 38 इज ऑप्शन बी, दैट इज मुंबई चेन्नई कोलकाता एंड मुंबई। नाउ नेक्स्ट इज व्हाट इज द आउटपुट ऑफ द फॉलोइंग कोड स्निपेट।
अब यहाँ पर मुझे एक लिस्ट गिवन है दैट इज एल, और उसमें वैल्यूज हैं 25, 8, 75 एंड देन 12। इसकी इंडेक्सिंग कर लेते हैं। दिस इज एट इंडेक्स 0, 1, 2 एंड देन 3। नाउ चेंज वेल, हमने ये फंक्शन को कॉल किया है। फर्स्ट वैल्यू विल गेट पास्ड इनटू द फर्स्ट आर्ग्यूमेंट एंड सेकंड वैल्यू विल गेट पास्ड इनटू द सेकंड आर्ग्यूमेंट। सो दैट मीन्स एल में मेरे पास ये जो एल में लिस्ट है वो किस में आ जाएगी, मेरे पास एम में। सो वी आर हैविंग एम, यही सेम वैल्यू है, या फिर लेट मी राइट इट हियर, इसको अब मैंने कर दिया एम एंड देन एन। एन में आई एम हैविंग वैल्यू 4। सो फॉर आई इन रेंज एन, तो दैट मीन्स आई में मेरे पास यहाँ पर वैल्यू क्या आ गई 4। सो आई जो मेरा एग्जीक्यूट होगा दैट विल बी फॉर 0, 1, 2 एंड देन 3। रेंज फंक्शन में मेरी स्टॉप वैल्यू इंक्लूड नहीं होगी। सो अब हम इसको सॉल्व करेंगे। सबसे पहले हम इसको सॉल्व करेंगे व्हेन वैल्यू ऑफ आई इज 0। सो इफ एम ऑफ 0, एम ऑफ 0 मींस 25, 25 मॉडुलस 5 डबल इक्वल्स टू 0। व्हेन वी विल डिवाइड 25 विद 5 वी विल गेट रिमाइंडर 0। सो दैट मीन्स दिस कंडीशन इज ट्रू। तो एम 0 पर जो है उसको मैंने किससे डिवाइड करना है, 5 से। सो दैट मीन्स 25 फ्लोर डिविजन 5, ये मेरे पास आ जाएगा 5, राइट। अब यहां पर मेरे पास जो आ गया है दैट इज 5, इसको हम यहां लिख देते हैं, राइट। इस लिस्ट को भी लेट मी राइट इट हियर क्विकली। एम इक्वल्स टू 25, देन 8 एंड देन 75 एंड देन 12, इंडेक्स 0, 1, 2 एंड देन 3। इस 25 की प्लेस पर अब मेरे पास आ गया 5, राइट। अब ये मेरे को मल्टीपल इफ स्टेटमेंट गिवन है, तो दैट मींस एवरी टाइम आई हैव टू चेक बोथ द कंडीशंस। यहाँ पर एलिफ नहीं मेंशन है, एल्स भी नहीं मेंशन है। सो पहले ये कंडीशन चेक करेंगे, फिर ये इफ वाली भी चेक करेंगे, राइट। इफ एम ऑफ आई, आई मींस अब एम ऑफ आई 0, तो दैट मींस 5, 5 मॉडुलस 3 डबल इक्वल्स टू 0 कंडीशन फॉल्स, तो दिस स्टेटमेंट विल नॉट गेट एग्जीक्यूटेड। नेक्स्ट टाइम वैल्यू ऑफ आई इज 1। Now value of I is 1. So M of 1, that means 8. 8 modulus 5 double equals to 0. Condition false. 8 modulus 3 double equals to 0. This condition is false. दोनों condition false है, ये value change नहीं हुई, that means as it is रहेगी 8. Now next we will solve this for value I equals to 2. So M of 2 पर I am having 75. 75 मॉडुलस 5 डबल इक्वल्स टू 0 कंडीशन ट्रू। अब इसको हमने किससे डिवाइड करना है, 5 से। तो दैट मीन 75 फ्लोर डिविजन 5, 25 3 इज 75, तो मेरे पास यहाँ पर आ जाएगा नॉट 25, 15, 5 वन्स आर 5 एंड देन 15, राइट। 15 5 इज 75। अब यहाँ पर मुझे क्या करना है, 15 5 इज 75, यहाँ पर वैल्यू मेरे पास आ गई 15। अब नेक्स्ट मैं चेक करूंगी m ऑफ 2, दैट मींस 15, 15 मॉडुलस 3 डबल इक्वल्स टू 0, दिस इज आल्सो ट्रू। 3 5 इज 15, रिमाइंडर विल बी 0। अब इसको मुझे डिवाइड करना है बच्चों 3 से, 15 फ्लोर डिविजन 3, तो दैट मींस क्वेश्चन आएगा मेरे पास 5। अब ये वैल्यू क्या आ गई मेरे पास, 5। नेक्स्ट टाइम वैल्यू ऑफ i विल बी 3। So, I equals to 3 के लिए सॉल्व करेंगे। थर्ड इंडेक्स पर है मेरे पास 12, 12 मॉडुलस 5 डबल इक्वल्स टू 0 कंडीशन फॉल्स, 12 मॉडुलस 3 डबल इक्वल्स टू 0 कंडीशन ट्रू। इसको मुझे डिवाइड करना है 3 से, 12 फ्लोर डिविजन 3, 3 4 जा 12, यहां पर वैल्यू आ गई मेरे पास 4। नाउ सी हियर, अब वैल्यूज मेरे पास क्या आई है, 5, 8, 5, 4, दैट मीन्स ऑप्शन B is the correct for question number 39. Let me check. Yes, option B is correct. Very good. Chalo. Now next question number 40. I hope you are not getting bored और आपको questions एकदम अच्छे से clear हो रहे हैं. Now suppose the content of myfile.txt is this. What will be the output of the following code? myfile.txt mode नहीं mentioned by default. Read mode में हमने file को open किया. माई फाइल डॉट रीड, सारा डेटा रीड कर दिया, देन स्प्लिट। वट माई स्प्लिट फंक्शन विल डू, नाउ लेट्स से फॉर एग्जाम्पल
दिस इज माई पाइथन आइडियली. स्ट्रिंग के फॉर्म में डेटा होगा मेरे पास. लेट सपोज हमने लिख दिया, इसी की फर्स्ट लाइन कॉपी पेस्ट कर लेते हैं, राइट. चलो ये मेरे पास स्ट्रिंग है. सो इफ आई राइट एस डॉट स्प्लिट फंक्शन कॉल करेंगे तो व्हाट इट विल डू, बाय डिफॉल्ट किससे स्प्लिट होगा, स्पेसेस से. आर्ग्यूमेंट में कोई वैल्यू नहीं दी, स्पेसेस से स्प्लिट होगा. आंसर मेरा लिस्ट की फॉर्म में होगा, एक एक वर्ड मेरे लिस्ट का एक एक एलिमेंट होगा, राइट. सो अगर मैं इसकी लेंथ काउंट कर दूं, अगर इसको किसी वेरिएबल में स्टोर करा दें हम, लेट सपोज ए एंड देन लेंथ ऑफ ए, तो जितने वर्ड्स होंगे उतनी लेंथ होगी. दैट मीन्स 6, 1, 2, 3, 4, 5 एंड देन 6. नाउ लेट्स मूव ऑन टू अवर क्वेश्चन. अब ये सारा का सारा डेटा मुझे क्या करना है बेटा, स्प्लिट करना है, राइट. लेंथ ऑफ रिकॉर्ड, दैट मीन्स जितने वर्ड्स है उतने उसकी क्या होगी, लेंथ होगी. लेट मी काउंट द वर्ड्स क्विकली नाउ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. So the correct answer is option C, that is 26. Now let's move on to the next question. Find out the output of the following code. Name, आपको एक string given है, that is Python 3.1. R, मुझे एक empty string given है. For x in the range length of name, that means 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 है बेटा. तो दैट मीन्स ये चलेगा फ्रॉम 0 to 8. अब वन बाय वन हमने इसकी इंडेक्सिंग मीन्स कैरेक्टर चेक करेंगे. नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल लेट मी राइट द स्ट्रिंग हियर. दिस इज कैपिटल पी, स्मॉल वाई, स्मॉल टी, स्मॉल एच, स्मॉल ओ, कैपिटल एन, 3.1. अब नेक्स्ट थिंग व्हाट आई हैव टू डू, आई हैव टू गिव द इंडेक्सिंग 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 एंड देन 8. सेवेंथ इंडेक्स पर ये पॉइंट है. अब मुझे क्या करना है, वन बाय वन हम पिक करेंगे. इफ नेम ऑफ एक्स, एक्स में पहले वैल्यू क्या आएगी, 0. ये इंडेक्सिंग की वैल्यूज ही आएंगे इसमें. नेम ऑफ 0 डॉट इज अपर, अगर वो अपर केस में है तो आई हैव टू कन्वर्ट इट इनटू द लोअर केस. इफ इट इज इन लोअर केस आई हैव टू कन्वर्ट इट इनटू अपर केस. इफ इट इज अ डिजिट तो मुझे उससे पहले वाला कैरेक्टर लिखना है, राइट. और अगर सारी कंडीशंस फॉल्स हैं तो आई हैव टू रिप्लेस इट विद हैश सिंबल. नाउ लेट्स सी दिस, p इज कैपिटल, इज अपर, कंडीशन ट्रू, तो आई हैव टू एग्जीक्यूट दिस स्टेटमेंट. मुझे उसको किस में कन्वर्ट करना है, लोअर केस. नाउ नेक्स्ट इज स्मॉल y, इज अपर, कंडीशन फॉल्स, इज लोअर, कंडीशन ट्रू, तो आई हैव टू कन्वर्ट इट इनटू अपर केस. सेम स्मॉल t भी किस में कन्वर्ट होगा, कैपिटल t में. स्मॉल h विल गेट कन्वर्टेड इनटू कैपिटल h. स्मॉल o विल गेट कन्वर्टेड इनटू कैपिटल o. कैपिटल n विल गेट कन्वर्टेड इनटू स्मॉल n. एंड देन अब पहले इतने में आंसर चेक करें. स्मॉल p ये आपका हर एक में सेम दे रखा है, ओके. नेक्स्ट इज डिजिट 3. अब 3 में दैट मींस ये इज डिजिट कंडीशन ट्रू होगी. r इक्वल्स टू, ये मेरी r की वैल्यू है, राइट. जब मैं स्ट्रिंग आंसर लिख रही हूँ फाइनल. नेम ऑफ x माइनस 1, यहाँ पर x की वैल्यू क्या है मेरे पास, 6. 6 माइनस 1, 5. फिफ्थ इंडेक्स पर आई एम हैविंग कैपिटल n. नाउ नेक्स्ट इज डॉट. डॉट के लिए सारी कंडीशंस फॉल्स होंगी तो मुझे एल्स पार्ट एग्जीक्यूट करना, दैट मींस हैश सिंबल. एंड देन लास्ट इज 1. 1 पे इज डिजिट ट्रू होगा, उससे पहले इंडेक्स की वैल्यू लिखनी है, दैट मींस हैश से पहले मेरे पास आएगा डॉट, राइट. सो द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन, मुझे तो इसमें कहीं पर भी कोई करेक्ट ऑप्शन नहीं दिख रहा है. लेट मी सी द आंसर, ऑप्शन बी. लेट्स एग्जीक्यूट दिस. आई थिंक यहाँ कुछ क्वेश्चन में ही मिस्टेक होगी. एट यहाँ पर डॉट लिखा है, लेट्स एग्जीक्यूट दिस. जो मेरे अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर है दैट इज स्मॉल p कैपिटल y t h कैपिटल o स्मॉल n कैपिटल n हैश एंड देन डॉट सिंबल, राइट. कहीं ऐसा ना हो ना फिर कह दो कि मैम ने तो आंसर ही गलत करा दिया. ठीक है, लेट्स एग्जीक्यूट दिस क्विकली. ओहो, कॉपी एंड देन पेस्ट.
within seconds. Let me correct this indentation. Right, let's execute this quickly to verify our answer. हो सकता है मेरा भी mistake हो, but at the rate तो नहीं print होगा बच्चे. Small p, capital Y, capital T, capital H, capital O, and then small n, then capital N, and then hash and then dot. Hash and then dot, right? So you can save this answer कि आपका जो final answer आएगा for this question is this one. This is correct now. Okay. चलो, now let's move on to our next question. Suppose the content of myfile.txt is this. What will be the output of the following code? Read mode में हमने file को open किया. By default is read mode. Data read करेंगे. Length of x. That means I have to count the total characters. So this means 5 characters तो definitely नहीं है, right? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. I hope मैंने इसको correct count किया हो. And then जो total characters and that are 27, right? Now let's move on to our next question. Let me take this. Yeah. Suppose the content of myfile.txt is this. What will be the output of the following code? Again, we have opened the file in read mode. Data read करेंगे. String के form में होगा and we have to count the, again, very simple question. आपको count करने the कितनी times आ रहा है? 1, 2 and then 3. So, the correct answer for question number 43 is option B, that is 3. अब यहाँ पर एक चीज और दिखा देते हैं आपको. Let's suppose in case ये हमारा question है. और let me write it here. ये हमारी string given है, right? Let's suppose यहाँ पर मैंने कहीं पर इस d की जगह the कर दिया. In between भी the है. So if I will write s dot count the, तो मेरे पास answer क्या आएगा? 4. इस क्वेश्चन में तो नहीं गिवन था, तो हमने यहाँ पर सेपरेटली द का काउंट करा था. 1, 2 एंड देन थर्ड वन इज दिस वन. बट इन केस अगर ये सेम कैरेक्टर्स आपके विद इन अ वर्ड भी कहीं पर आ जाएं, तो यू हैव टू काउंट दैट आल्सो, राइट? बट अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन गिवन द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन बी, दैट इज 3. नाउ नेक्स्ट इज व्हाट विल बी द आउटपुट ऑफ द फॉलोइंग कोड. अगेन दिस एक्स इक्वल्स टू 3 इज माई ग्लोबल वेरिएबल and print x. x की वैल्यू यहाँ पर हमने प्रिंट कर दी. लेट मी राइट द आंसर हियर 3 एंड दैट मींस आंसर इसी के आगे हम लिखेंगे. माय फंक्शन को हमने कॉल किया ग्लोबल x. नाउ दिस फंक्शन इज एक्सेसिंग द वैल्यू ऑफ दिस ग्लोबल वेरिएबल. तो x इक्वल्स टू x प्लस 2, 3 प्लस 2, 5. इसी ग्लोबल वेरिएबल में अब चेंज होगा. प्रिंट करानी है मुझे x की वैल्यू, दैट मींस 5. एंड आउटसाइड द फंक्शन ऑल्सो व्हाट विल बी द वैल्यू ऑफ x, दैट इज 5. So the final answer is 355. That means option B is correct for question number 44. Right. Now next is question number 45. Suppose the content of myfile.txt is this. File ko open karenge read mode mein. Ye list aajegi mere paas is form. If I will apply this list function on my string, to mere paas ek ek character ki form mein, means mere string ka ek character, mere list ka ek एलिमेंट होगा. सो इट विल बी लाइक ए ई आई ओ यू एंड देन इन कैपिटल ए ई आई ओ एंड देन यू, राइट? फॉर वाई इन एक्स, एक एक करके एक्स, एक्स मींस जो आपने सारा डेटा रीड करा दिस. फॉर वाई इन वी लिस्ट, एक तरीके से अगर मैं इस प्रोग्राम को समझने की कोशिश करूं तो इट इज काउंटिंग द वोवल्स. तो अगर मैं यहां पर वोवल्स काउंट करूं 1, 2, 3, 4, 5, 6 एंड देन 7. सो द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन बी, दैट इज 7.
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 46. सपोज द कंटेंट ऑफ माई फाइल डॉट txt इज दिस. रीड लाइन्स से हमने अपना डेटा रीड कर लिया है, लिस्ट के फॉर्म में होगा. फॉर लाइन इन डेटा, इस लाइन वेरिएबल में मेरे पास एक एक लाइन आएगी. इफ लाइन ऑफ जीरो मीन्स बिगिनिंग कैरेक्टर डबल इक्वल्स टू कैपिटल टी, उनको आपने काउंट करना है. द लाइन्स विच आर बिगिनिंग विद कैपिटल टी, तो मेरे पास यहाँ पर दो लाइन्स है जो कैपिटल टी से स्टार्ट हो रही है. सो द करेक्ट आंसर फॉर क्वेश्चन नंबर 46 इज ऑप्शन ए, दैट मीन्स. Now next is consider the following directory structure. एक स्कूल आपको यहाँ पर फोल्डर गिवन है. In that we are having three subfolders, academics, examination and then sports. इसके अंदर syllabus.jpg से इमेज है, रिजल्ट की है, यहाँ पर अचीवमेंट की है. सपोज रूट डायरेक्टरी स्कूल एंड प्रेजेंट वर्किंग डायरेक्टरी आर एट सेम लोकेशन, तो वट विल बी द एब्सोल्यूट पाथ ऑफ द फाइल syllabus.jpg. कुछ नहीं करना, स्कूल से इसका पाथ बताना है. स्कूल देन अकेडमिक्स एंड देन syllabus.jpg, दैट मीन्स ऑप्शन बी इज करेक्ट फॉर दिस क्वेश्चन. नाउ नेक्स्ट इज एज्यूम द कंटेंट ऑफ टेक्स्ट फाइल student.txt इज दिस. व्हाट विल बी द डेटा टाइप ऑफ डेटा REC. ये डेटा REC मेरे पास वेरिएबल है. किस फॉर्म का डेटा, किस फंक्शन से हम डेटा रीड कर रहे हैं, रीड लाइन्स फंक्शन से. वो मुझे किस टाइप की वैल्यू रिटर्न करके देगा, लिस्ट टाइप की. सो फॉर क्वेश्चन 48 द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन बी, दैट इज लिस्ट. नाउ व्हाट विल बी द आउटपुट ऑफ द फॉलोइंग कोड. यहाँ पर मुझे एक टपल गिवन है, दिस इज एट इंडेक्स 0, 1, 2 एंड देन 3. नाउ व्हाट आई एम ट्राइंग टू डू, टपल ऑफ 1 दिस टपल सेकेंड इंडेक्स के फर्स्ट इंडेक्स मीन्स दिस और ये वन एलिमेंट. सेकेंड इंडेक्स पर ये कलेक्टिवली मेरे पास क्या है, 1, 2, इसका फर्स्ट इंडेक्स, सॉरी दैट मीन्स 2 के प्लेस पर, सॉरी नॉट एट दिस प्लेस, इन प्लेस ऑफ 2. अब उसकी जगह पर मुझे क्या करना है, 3.14. सो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो आपका आंसर होगा करेक्ट, 1 और 2 तो मेरा एज इट इज होना चाहिए और लास्ट में 3 होना चाहिए और इस 1, इस 2 की प्लेस पर होना चाहिए 3.14. सो दैट मीन्स ऑप्शन बी इज करेक्ट फॉर क्वेश्चन नंबर 49. नाउ लेट दिस इज द लास्ट सेक्शन, दैट इज सेक्शन सी, जिसमें आपका केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन गिवन है. लेट्स जस्ट रीड इट आउट क्विकली. रोहित अ स्टूडेंट ऑफ क्लास 12 इज लर्निंग CSV फाइल मॉड्यूल इन पाइथन. ड्यूरिंग एग्जामिनेशन ही हैज बीन असाइंड एन इनकम्प्लीट पाइथन कोड to create a CSV file student.csv, help him in completing the code which creates the desired CSV file. क्या कहते हो, help कर दी जाए रोहित की, definitely, ठीक है. चलो ये हमारे को CSV file given है, import. CSV file के लिए मैं कौन सा module import करती हूँ, CSV module, this is written in all small case letters. FH equals to open, यहाँ पर आएगा आपका file का name, that means student.csv. Within quotes we have to write student.csv. और कौन से मोड में डेटा ओपन करना है, लेट मी रीड दिस अगेन कि मुझे डेटा रीड करना है. अगर यहाँ पर क्वेश्चन में नहीं गिवन है तो यू कैन चेक इट आउट, मैं डेटा राइट करा रही हूँ, राइट. सो आई हैव टू ओपन दिस फाइल इन राइट मोड. न्यू लाइन करेक्टर हो गया. यहाँ पर मैं अपना राइटर फंक्शन कॉल करती हूँ CSV मॉड्यूल का, ये मुझे राइटर ऑब्जेक्ट रिटर्न करके देता है, राइट. अब एक बार क्वेश्चंस देखते हैं. इसके आइडेंटिफाई द सुटेबल कोड फॉर ब्लैंक स्पेस इन लाइन मार्क्ड एज स्टेटमेंट 1. CSV मॉड्यूल. नेक्स्ट इज आइडेंटिफाई द मिसिंग कोड फॉर ब्लैंक स्पेस इन लाइन मार्क्ड एज स्टेटमेंट 2. ठीक है, student.csv. और कौन से मोड में ओपन करना है मुझे फाइल को, राइट मोड में. 50 का है मेरे पास सी एंड 51 का है बी, राइट. नेक्स्ट इज चूज द फंक्शन नेम विद आर्ग्यूमेंट दैट शुड बी यूज्ड इन ब्लैंक स्पेस ऑफ लाइन मार्क्ड एज स्टेटमेंट 3. अब यहाँ पर ध्यान से देखो, अपेंड फंक्शन है, दैट मीन्स फाइल में हमें डेटा राइट करना है. सो यहाँ पर राइटर फंक्शन भी आएगा प्लस मेरे पास फाइल का ऑब्जेक्ट भी आएगा, दैट इज FH. सो आई हैव टू राइट राइटर एंड देन FH, वो मेरे पास ऑप्शन है, ऑप्शन सी. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, आइडेंटिफाई द सुटेबल कोड फॉर ब्लैंक स्पेस इन लाइन मार्क्ड एज स्टेटमेंट 4. दिस
अब यहाँ पर मुझे क्या करना है, इसी डेटा को राइट कराना है, तो यही आएगा रोल नंबर नेम क्लास एंड देन सेक्शन. रोल नंबर नेम क्लास एंड देन सेक्शन, दिस यू हैव टू राइट विदाउट कोट्स. विद इन कोट्स तो एज इट इज वैल्यू प्रिंट हो जाएंगी, वो चीज मुझे नहीं करनी. नाउ नेक्स्ट इज आइडेंटिफाई द सुटेबल कोड फॉर ब्लैंक स्पेस इन लाइन मार्क्ड एज स्टेटमेंट 5. अब अपेंड कराना, किसको अपेंड कराएंगे, इस REC वेरिएबल को. सो दैट मींस मेरे पास क्या आएगा यहाँ पर REC. चूज द फंक्शन नेम दैट शुड बी यूज्ड इन ब्लैंक स्पेस ऑफ लाइन मार्क्ड एज स्टेटमेंट 6. नाउ सी हियर, इसमें मैं अपना डेटा फाइनली राइट करा रही हूँ. In CSV file, in order to write the data in our file, we are having two functions. One is write row and the second is write rows. Write row function will write one row at a time. और जो write rows है, वो एक साथ अगर मुझे सारी की सारी rows add करानी हो, file में write करानी हो, तब use करेंगे. अब इसको ध्यान से समझने की कोशिश करना. Data name से मैंने एक empty list create की है. One by one मैं record enter करा रही हूँ, तो मेरे पास जो data है, वो nested list की form में आ रहा है. Right? क्योंकि अपेंड करा दिया. अब आउटसाइड द फोर लूप मुझे ये स्टेटमेंट गिवन है, तो दैट मीन्स सारा का सारा डेटा मुझे एक साथ राइट कराना है. सो फॉर दैट आई हैव टू यूज द राइट रोज फंक्शन, दैट मीन्स दिस वन. लेट्स क्विकली चेक आउट आवर आंसर्स. वैसे तो करेक्ट ही हैं, बट स्टिल 51 का है मेरे पास डी राइट, 53 में डी सी सी, दैट मीन्स डी सी एंड देन सी. इसी क्वेश्चन के साथ जो आपका सैंपल पेपर है, दैट इज सोल्ड कम्प्लीटली नाउ. इफ यू हैव वॉच ऑल माय प्रीवियस वीडियो, तो यू कैन से कि जो हम सारे क्वेश्चंस हम डिस्कस कर चुके हैं, सारा पेपर उसी में से है. तो फॉर योर फाइनल बोर्ड एग्जाम्स आल्सो, यू कैन रिलाई ऑन दिस चैनल एंड प्रैक्टिस एज मेनी क्वेश्चंस एज यू कैन. आई होप इस सैंपल पेपर से रिलेटेड जितने भी डाउट्स है, आपके एकदम क्रिस्टल क्लियर हो गए होंगे, सारे क्वेश्चंस विद कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर. इफ स्टिल यू आर हैविंग एनी डाउट, यू कैन राइट इट इन द कमेंट सेक्शन. And if you like my video, do press the like button and share your views in the comment section. And don't forget to subscribe my channel and press the bell icon to get the updates of my upcoming videos. Till then, keep watching, keep smiling, keep studying.